आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अपने फ़ोन के कीबोर्ड की वाइब्रेशन बंद कैसे करें। तो यहाँ पे अगर आप अपने फ़ोन में टाइपिंग कर रहे हैं तो टाइपिंग करने पर आपको कीबोर्ड में ये वाइब्रेशन फील होती है। तो ये वाइब्रेशन ऑफ कैसे करें, तो इसके लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करिए। फ़ोन की सेटिंग में नीचे आइए। अब सेटिंग में नीचे ये एडिशनल सेटिंग्स आएगा, तो आप एडिशनल सेटिंग पे क्लिक करिए। यहाँ पे आएगा ये लैंग्वेजेस एंड इनपुट, तो इस पर क्लिक करिए। अब यहाँ पे नीचे ये करंट कीबोर्ड आएगा, इसके नीचे ये मैनेज कीबोर्ड आएगा, तो ये मैनेज कीबोर्ड पे क्लिक करिए। अब आपके फ़ोन के सारे कीबोर्ड आ रहे हैं, तो ऊपर ये जी बोर्ड आएगा, जी बोर्ड पे क्लिक करिए। अब आप जी बोर्ड या फिर अपने फ़ोन की कीबोर्ड सेटिंग में आ गए हैं, या फिर सेटिंग में आने के लिए कीबोर्ड ओपन करिए टाइपिंग के लिए, और आपके कीबोर्ड में एक ये सेटिंग्स आइकन आएगा, तो ये सेटिंग्स आइकन पे क्लिक करिए। तो यहाँ पे आप सेटिंग में आ गए हैं। अब ऊपर ये लैंग्वेजेस आएगा, नीचे ये प्रेफरेंसेस आएगा, तो प्रेफरेंसेस पे क्लिक करिए। यहाँ पे नीचे आइए, नीचे आने पर आएगा ये हैप्टिक फीडबैक ऑन की प्रेस, तो ये आपका ऑन होता है, तो इस बटन पे क्लिक करिए इसके सामने और इसे डिसेबल करिए। तो ये हैप्टिक फीडबैक ऑन की प्रेस ऑफ होने के बाद बैक आइए और अब चेक करिए आपके फ़ोन में टाइपिंग करने पर वाइब्रेशन नहीं हो रहा है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।